आइए मिलते हैं हमारे पेशेंट आशुतोष त्रिपाठी जी से। उनका क्या कहना है संभव आयुर्वेदा और उसके ट्रीटमेंट के बारे में। आपको क्या परेशानी थी? हमारे गले में दिक्कत, दर्द हो रहा था, खराश था। कितने महीने से आपको परेशानी थी ये? 5-6 महीने से। तो आप कहीं और पर ट्रीटमेंट कराए थे? हाँ, अंग्रेजी दवा खाए थे, आराम नहीं हुआ था। अच्छा, संभव आयुर्वेदा में कितने महीने से आपने इलाज किया? 1.5 से 2 महीने हम दवा खाए। अभी आप कैसे हैं? हम एकदम बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मतलब पूरी तरफ से आप क्योर हो गए हैं? जी किसी और को अगर ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ेगी तो आप रिकमेंड करेंगे? जी जी। ओके, धन्यवाद आपका।